नमस्कार दोस्तों, क्वेश्चन में दिया हुआ है एक रेलगाड़ी 54 किलोमीटर पर आवर की गति से चलते हुए एक प्लेटफार्म को 40 सेकंड में पार कर लेती है। यदि रेलगाड़ी की लंबाई 150 मीटर है तो प्लेटफार्म की लंबाई क्या होगी। देखिए कितना है, 54 किलोमीटर पर आवर चलती है और प्लेटफार्म को 40 सेकंड में पार कर लेती है। कितना, 40 सेकंड में। तो देखिए क्या करना है, इसको मीटर पर सेकंड में चेंज कर लीजिए। 54 को मीटर प्रति सेकंड में चेंज करने के लिए 5/18 से इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा। 18 से काट देंगे 3 बार में, इसका इसमें गुणा करिए, कितना आ जाएगा 15 मीटर पर सेकंड। इसका इसमें गुणा कर दिए, गुणा कर देंगे 40 का तो कितना आ जाएगा ये 600 मीटर। 600 मीटर। इसमें क्या है, दोनों की लंबाई ऐड है, किसकी, रेलगाड़ी की और प्लेटफार्म की। तो हमें रेलगाड़ी की लंबाई दी हुई कितनी, 150 मीटर। तो इसमें से 150 मीटर माइनस कर दीजिए तो कितना आ जाएगा ये 450 मीटर। यानी प्लेटफार्म की लंबाई कितनी आ जाएगी, 450 मीटर। यही क्वेश्चन में पूछा हुआ था।